वालेकुम दोस्तों, मैं हूं रियासत और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रियासत कश्मीरी। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, अल्लाह ताला के हिफ्ज़ अमान में होंगे। आज की मेरी वीडियो है करदू वैली। करदू वैली के बहुत ही खूबसूरत बर्फ से ढके हुए पहाड़ हैं, जानवर हैं और वाटरफॉल्स हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।